पांवटा साहिब को गिरिपार क्षेत्र के 20 पंचायतों और उत्तराखंड से जोड़ने वाले एकमात्र बांगरण पुल के रिपेयरिंग कार्य में भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। प्रदेश एंटी करप्शन एंड क्राइम कंट्रोल फोर्स और गिरिपार संघर्ष समिति ने विभाग पर यह आरोप लगाए। पुल की रिपेयरिंग में देरी और भ्रष्टाचार के खिलाफ धरने पर बैठे AICCF के प्रदेश अध्यक्ष और गिरिपार संघर्ष समिति के अध्यक्ष ने पांवटा साहिब SDM को शिकायत पत्र सौंपा। मौके पर पहुंचे SDM ने इस संबंध में कमेटी गठित कर जांच का आश्वासन दिया। यह पांवटा साहिब को 20 पंचायतों और उत्तराखंड से जोड़ने वाले बांगरण पुल की तस्वीरें हैं। यह पुल पिछले कई सालों से चर्चा का विषय बना हुआ है। पहले जर्जर हालत को लेकर चर्चा में रहा, फिर रिपेयरिंग न होने को लेकर चर्चा में रहा था। रिपेयरिंग शुरू हुई तो 2 महीने का रिपेयरिंग का काम 6 महीने तक चलने के कारण विवादों में आ गया। अब इस पुल के साथ भ्रष्टाचार का अध्याय जुड़ गया है। आज के समाचार के लिए सिरमौर से विजय आजाद की रिपोर्ट। ये पुल है, इसकी रिपेयर हुई है, इसमें कुछ भी नहीं हुआ है। हमारे पास वीडियोज है पिछली बार की, जिसमें एक रेते की जगह राखी यूज की गई थी, एक हल्का जो डस्ट टाइप का होता है वो यूज किया गया। इसमें मुझे लगता है कि 1 या 1.5 टन से ज्यादा इसमें शरिया, उससे ज्यादा शरिया लगा होगा। 5 इसके मात्र जो नीचे बेरिंग बोलते हैं, गुटके बोलते हैं, 5 इंच के कितने हो गए? 20,000 के, 25,000 के, 50,000 के, 1 लाख के, 2 लाख के। अगर 2 लाख के भी तो अभी 10 लाख रुपए, और 1.5 टन शरिया लगा लो, कितने का होगा? और राखी तो यही मिल जाती है, वो रहता तो यही मिल जाता है। इसमें से मुश्किल से अगर लगा होगा तो 100 या 200 बैग सीमेंट के आप जोड़ लीजिए। किसी भी तरीके से 10 लाख के ऊपर ये बिल नहीं बनता है। हद से हद 20 लाख बिल इनका, जो इन्होंने इसके पुल के ऊपर जो दारू पी, मीट खाया, मीट की पार्टियां चली, उसे भी लगा लें तब भी लगभग 22 लाख 23 लाख लगा लो। ये जो इन्होंने कमीशन दिया होगा, अधिकारियों को दिया होगा, नेताओं को कमीशन तो क्या होगा, बिना कमीशन थोड़ी ना काम चलता, वो उसको भी जोड़ के लगा लो, 30 लाख लगा दो, मतलब तब भी उसके बाद भी 1 करोड़ रुपए पूरा। समिति ने धरना किया हुआ था यहाँ पे, और कुछ उनकी बाजी मांगे थी कि ओवरलोड ट्रक्स ना जाएं यहाँ से, और ट्रैफिक की या मैनेजमेंट हो, क्योंकि 10 टन की क्षमता है जो एक्शन PWD ने बताया इस पुल के बारे में। तो ओवरलोडिंग के लिए एक मैकेनिज्म हम सेट कर रहे हैं। वैसे ऑलरेडी पुलिस को तो हमने बोल दिया हुआ है, और क्रशर जो बाकी माइनिंग विभाग को भी मैं इंस्ट्रक्शंस दे दूंगा कि या बेसिकली तो उन्हीं के ट्रक्स का इशू है कि भैया यहाँ से ना जाया जाए इस पुल से, और जो ऑल्टरनेट रूट जो हम पहले यूज़ कर रहे थे कच्चे वाला, वहाँ से खट से होके निकल जाए। सिंपल सी बात है। और किसी भी विकट परिस्थिति में अगर जाना भी पड़ता है तो हमारी ट्रैफिक मैनेजमेंट उस टाइम पे हो जाए। सिंपल सी बात है। पर तब भी 10 टन से ऊपर को हम अलाउ नहीं करेंगे पुल के ऊपर जाना, क्योंकि इसको खतरा है। एज पर द